सभी को नमस्कार। आज हम गले के लिए योग और प्राणायाम करेंगे। सबसे पहले गले के लिए हम उज्जयी प्राणायाम करते हैं। उज्जयी प्राणायाम में हम सीधा बैठेंगे सुखासन में, कमर सीधी करते हुए ज्ञान ध्यान मुद्रा में, और अपनी ठोड़ी को यहाँ कंठकूप में लगाएंगे। अब गले को ऊपर की तरफ खींचेंगे 3 बार जैसे, और फिर सांस छोड़ देंगे। एक बार फिर करेंगे इसी क्रिया को। इसको उज्जयी प्राणायाम बोलते हैं। उज्जयी प्राणायाम हमारे गले को स्वस्थ रखता है। दूसरा जो हम इसके लिए हम नेक रोटेशन कर सकते हैं, अपनी गर्दन को घुमा सकते हैं। पहले नीचे लेके जाएंगे, ठोड़ी कंठकूप में लगेगी, फिर सामने देखते हुए, फिर गर्दन को पीछे लेके जाएंगे, फिर सामने, फिर एक बार और आगे नीचे लेके जाएंगे। अब गर्दन को साइड में कंधे की तरफ लेके जाएंगे, फिर सामने देखेंगे, फिर बाईं तरफ, फिर सामने, फिर एक बार फिर दाईं तरफ। अब अगली जो क्रिया गर्दन की, अपने कान को कंधे की तरफ लेके जाएंगे राइट साइड में, फिर बीच में, फिर लेफ्ट साइड में। इस क्रिया को एक बार फिर करेंगे। गर्दन को लेकर जाना है, ध्यान रखना है, कंधा नहीं उठाना है। फिर बाईं साइड आप अपनी गर्दन को रोटेट करेंगे क्लॉकवाइज। धीरे धीरे आंखें भी खोल सकते हैं और अपनी आंखें बंद करके भी हम गर्दन को रोटेट कर सकते हैं। इससे हमारी गर्दन स्वस्थ रहेगी, गर्दन में कोई भी रोग नहीं होगा, गला भी स्वस्थ रहेगा। धन्यवाद।